Good morning and welcome to the yet another session on computer networks. The topic of today's discussion is transmission media. So to be very precise, today we will be discussing the twisted pair cable and coaxial cable only in transmission media. We will start with the definition of the transmission media. Transmission media is the medium or the pathway or the communication channel that carries the information from sender to the receiver. So it means there exist two machines. One is sender and the one is a receiver. The transmission media is defined as the pathway, the communication channel or the medium that carries the information from sender to receiver. Now this information is normally transmitted through electrical or electromagnetic signals. And in the case of fiber optics, this signal can be in the form of the light also. So transmission media is the pathway that carries the information from sender to the receiver, and the information is transmitted in the form of electrical, electromagnetic or light signals. Talking about the types of the transmission media, the transmission media can be broadly categorized into two categories, guided and unguided. The guided media is also known as wired media, and unguided media is also known as wireless media. The guided media is further divided into three categories that are twisted pair cable, coaxial cable and fiber optics. And unguided media can be classified into radio waves, microwaves and infrared. The twisted pair cable is further divided into two categories, unshielded twisted pair cable and shielded twisted pair cable. The coaxial cable is further divided into baseband and broadband. And the fiber optics can be single mode or multi mode. Today we will be discussing this portion only. We will be discussing the wired media. In wired media, we will discuss a twisted pair cable and coaxial cable and their subcategories. So first of all, we will start with the definition of the guided media. Now, guided media is basically a physical media that carries the signal, that carries the data in the form of signal from sender to receiver. Most of the cables fall in this category only. Now, every type of the transmission media, every type of the cable, they have their own characteristics like transmission, speed, effect of noise, physical appearance, cost. So guided media means a physical path. Ab transmission media to ye ho gaya na ki pathway, the medium that carries the data in the form of signal from sender to receiver. Ab usme bhi do tarah ke hote hain, guided and unguided. Guided is the wired and the unguided is wireless. Guided mein bhi teen tarah ke aapke paas mainly cable use hoti hain, twisted pair, coaxial and fiber optics. So basically jo medium physical kisi cheez ko use karta hai, physical line ko use karta hai to carry the information, that is called guided media. Kyunki ye jo sari aapki cables hoti hain, wires hoti hain, they are physical, so they all falls in this category, guided media. अब गाइडेड मीडिया में जो आपकी इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट होती है, ऑब्वियसली इट विल बी चेंज्ड इन द फॉर्म ऑफ सिग्नल फर्स्ट ऑफ ऑल. अब गाइडेड मीडिया में वो सिग्नल हो सकता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल या लाइट सिग्नल, मतलब डेटा को हम कन्वर्ट कर देंगे, या तो हम इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देंगे या उसको लाइट में कन्वर्ट कर देंगे. अब हर तरह की जो केबल्स होती हैं उनके अपने करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, उनकी अपनी ट्रांसमिशन स्पीड होती है, मींस कितना वो डेटा कैरी कर सकती हैं, नॉइस का उस पर क्या इफेक्ट होगा,
उसकी फिजिकल अपीयरेंस कैसी है, मींस उसका स्ट्रक्चर कैसा है और उसकी कॉस्ट. अनगाइडेड मीडिया. अब अनगाइडेड मीडिया मींस इट विल नॉट बी यूजिंग एनी फिजिकल मीडियम टू कैरी द सिग्नल. अनगाइडेड होता है वायरलेस. वी विल बी यूजिंग नो एयर एज अ मीडियम. तो जो हमारा सिग्नल होगा वो किसी फिजिकल पाथ में से ट्रेवल नहीं करेगा. वी विल ट्रांसमिट द सिग्नल इन द एयर इटसेल्फ और उसी को वो यूज करके वो नो ट्रांसफर होगा फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर. अब ये जो जो सिग्नल हम वायरलेस में ट्रांसमिट करते हैं दैट इज बेसिकली इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. तो इट मींस जैसे गाइडेड मीडिया में हमने क्या करा, हमने डेटा को मींस गाइडेड मीडिया में हमने डेटा को ऑब्वियसली जो मेन हमारा पर्पस है दैट इज टू ट्रांसमिट द डेटा. तो सपोज कीजिए हमारा डेटा है 1010. सो इन गाइडेड मीडिया वी विल कन्वर्ट दिस डेटा इनटू सिग्नल. क्योंकि आप डेटा तो बिट्स तो ट्रांसमिट कर नहीं सकते, तो सबसे पहले आप उसको सिग्नल में कन्वर्ट करोगे. जब हम गाइडेड मीडिया की बात करते हैं तो सिग्नल दो तरह का ही हो सकता है, या तो वो इलेक्ट्रिकल होगा या वो लाइट होगी. तो इट मींस गाइडेड मीडिया में हम एक फिजिकल केबल यूज करेंगे टू ट्रांसफर द डेटा फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर और हम सिग्नल डेटा को कन्वर्ट कर देंगे सिग्नल में. वो सिग्नल होगा या तो वो इलेक्ट्रिकल होगा या वो लाइट होगी. और इसी तरह से अनगाइडेड में क्या होगा, हम वही चीज करेंगे. वी विल कन्वर्ट द डेटा इनटू सिग्नल. बट इन केस ऑफ अनगाइडेड मीडिया दिस सिग्नल विल बी इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. सो दिस इज द की डिफरेंस बिटवीन गाइडेड मीडिया एंड अनगाइडेड मीडिया. गाइडेड मीडिया में हम फिजिकल मीडियम यूज करेंगे और डेटा को कन्वर्ट करेंगे सिग्नल में. सिग्नल होगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल होगा या वो होगा लाइट. इन अनगाइडेड मीडिया वी विल नॉट बी यूजिंग एनी फिजिकल मीडियम टू कैरी द डेटा फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर. सो इन केस ऑफ अनगाइडेड मीडिया वट वी विल डू, वी विल कन्वर्ट द डेटा obviously into the signals, but these signals will be in the form of electromagnetic waves. And these electromagnetic waves can be categorized into radio waves, microwaves and infrared. तो जैसे हर जो आपका guided media होता है, जो wires होती हैं, उनके अपने characteristics होते हैं. तो इसी तरह से इन electromagnetic waves के भी अपने characteristics होते हैं. Radio waves के अलग characteristics हैं, अलग frequency है. माइक्रोवेव्स के अलग करेक्टरिस्टिक्स हैं, अलग फ्रीक्वेंसी है. तो इसी तरह से इंफ्रारेड वेव्स जो होती हैं, उनके अलग करेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी अलग फ्रीक्वेंसी है. सो दिस इज द की डिफरेंस बिटवीन गाइडेड मीडिया एंड अनगाइडेड मीडिया. दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में डेटा कन्वर्ट होगा इंटू द फॉर्म ऑफ सिग्नल. बट डिफरेंस क्या है, जो सिग्नल होगा इन केस ऑफ गाइडेड मीडिया it will be electrical or light, but in case of unguided media the signal will be in the form of electromagnetic waves. And these waves can be of three types: radio waves, microwaves and infrared. Now these are the factors that affects the capability of the transmission media. ये चार फैक्टर्स हैं जो किसी भी ट्रांसमिशन मीडिया की कैपेसिटी को, उसकी कैपेबिलिटीज को इफेक्ट करते हैं. अब ये चार पैरामीटर्स कौन से हैं, द फर्स्ट वन इज बैंडविड्थ, द सेकंड वन इज रेडिएशन, द थर्ड इज नॉइस अब्सॉर्प्शन एंड द फोर्थ इज अटेन्युएशन. तो ये चार फैक्टर्स हैं जो किसी भी ट्रांसमिशन मीडिया की परफॉर्मेंस को, उसकी कैपेसिटी को, उसकी कैरिंग कैपेबिलिटी को इफेक्ट करेंगे. द फर्स्ट वन इज बैंडविड्थ. बैंडविड्थ मींस द डेटा कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द चैनल और द
मीडियम मींस एक जो आपका मीडियम है ट्रांसमिशन मीडियम है वो कितना डेटा कैरी कर सकता है दैट इज नोन एज बैंडविड्थ ऑफ द ट्रांसमिशन मीडिया मींस वो 10 बिट्स ट्रांसफर कर सकता है पर सेकंड 20 कर सकता है 50 कर सकता है 1 MB कर सकता है 1 GB कर सकता है तो इट मींस कितनी उसकी कैरिंग कैपेसिटी है दैट इज नोन एज बैंडविड्थ द डेटा कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द चैनल और द मीडियम द सेकंड इज रेडिएशन नाउ रेडिएशन रेफर्स टू द लीकेज ऑफ द सिग्नल फ्रॉम द मीडियम ड्यू टू इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स तो हर ट्रांसमिशन मीडिया के जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हर ट्रांसमिशन मीडिया के अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं let's consider the example of the twisted pair cable to suppose कीजिए हमने दो कंप्यूटर्स को कनेक्ट करा by using twisted pair cable तो अब twisted pair cable के अपने कुछ characteristics होंगे उन characteristics के कारण जो signal की leakage होती है उसको बोलते हैं radiation इसी तरह से coaxial cable उसकी अपने characteristics हैं उन कैरेक्टरिस्टिक्स के कारण जो सिग्नल की लीकेज होती है उसको बोलते हैं रेडिएशन तो बैंडविड्थ ज्यादा होनी चाहिए रेडिएशन कम होनी चाहिए द थर्ड इज नॉइस एब्जॉर्प्शन नॉइस एब्जॉर्प्शन मींस सस्पेक्टेबिलिटी ऑफ द मीडिया कोई मीडियम कितना सस्पेक्टेबल है टुवर्ड्स द एक्सटर्नल नॉइस एक्सटर्नल नॉइस मींस वो कुछ भी हो सकता है जैसे सपोज कीजिए आपने जहां पे अपना कंप्यूटर नेटवर्क इस्टेब्लिश किया है उसके ऊपर से हाई वोल्टेज वायर्स निकल रही हैं तो वो हाई वोल्टेज वायर्स क्या करेंगी दे विल ऑफर द नॉइस टू योर कम्युनिकेशन मीडियम तो इसी तरह से सपोज कीजिए कोई इलेक्ट्रिकल कोई हैवी इलेक्ट्रिकल मोटर चल रही है उस एरिया में जहां पे आपका कंप्यूटर नेटवर्क पास हो रहा है तो वो जो हैवी इलेक्ट्रिकल मोटर होगी इट विल enforce some noise to your transmission media. So noise absorption means कोई जो transmission media है वो कितना susceptible है ठीक है जी वो कितनी noise को external noise को absorb कर सकता है या वो कितना उसकी तरफ I mean it is prone towards the noise. This is called noise absorption. तो जितनी ज्यादा होगी noise absorption उतनी performance अच्छी होगी जितना वो ज्यादा सस्पेक्टेड होगा टुवर्ड्स द नॉइस जितनी उसकी सस्पेक्टेबिलिटी ज्यादा होगी उतना ही उसमें ज्यादा डिस्टॉर्शन होगी सिग्नल ज्यादा खराब होगा द फोर्थ इज अटेन्युएशन तो जैसे जैसे आपका सिग्नल ट्रेवल करता है इन ट्रांसमिशन मीडिया वैसे वैसे ट्रेवल करने के कारण डिस्टेंस कवर करने के कारण उसकी जो एनर्जी है वो लॉस होती रहती है दिस इज कॉल्ड अटेन्युएशन द लॉस ऑफ द एनर्जी ऑफ द सिग्नल ड्यू टू द डिस्टेंस कवर्ड डिस्टेंस कवर करते करते आपके सिग्नल की जो एनर्जी है दैट विल बी लॉस्ट सम अमाउंट ऑफ द एनर्जी ऑफ योर सिग्नल विल बी लॉस्ट दिस इज कॉल्ड अटेन्युएशन So these are four factors that affects the carrying capacity or the capability of the transmission media. Number one is bandwidth, the data carrying capacity of the channel, radiation, the leakage of the signal due to the characteristics of the medium, noise absorption, susceptibility of the medium to the external electrical noise, and the attenuation, the loss of energy due to the distance. तो चलिए अब स्पेसिफिकली बात करते हैं ऑन द गाइडेड मीडिया द फर्स्ट टाइप ऑफ गाइडेड मीडिया इज ट्विस्टेड पेयर केबल तो आइए अब बात करते हैं ट्विस्टेड पेयर केबल की इन ट्विस्टेड पेयर केबल यू हैव अ पेयर ऑफ केबल दैट इज ट्विस्टेड एक पेयर होगा और जिसको हमने ट्विस्ट किया होगा उसके अंदर क्या होगा कॉपर केबल होगी जिसकी थिकनेस होगी नॉर्मली ये होती है 1 mm और जो ये थिकनेस होती है इसको गॉज भी बोलते हैं
द थिकनेस, तो इट मीन्स अब ट्विस्टेड पेयर केबल में क्या हो गया, आपके पास दो केबल्स हैं, आपने उनको एक दूसरे के साथ ट्विस्ट कर दिया, उनके सेंटर में होगा कॉपर दैट विल बी यूज्ड एज द कंडक्टर, जो सिग्नल को कंडक्ट करेगा, और जो उसके कॉपर की आउटसाइड लेयर होगी दैट विल बी द इंसुलेटर, क्योंकि अगर आप इंसुलेटर नहीं यूज करोगे, ऐसे ही ट्विस्ट कर दोगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा. तो ऑब्वियसली टू अवॉइड द शॉर्ट सर्किट एंड टू अवॉइड द एक्सटर्नल नॉइस, हमने क्या किया, हमने कॉपर के आउटसाइड में कुछ इंसुलेटर यूज कर लिया. अब कंडक्टर होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है, मतलब अलाउ करता है पास करने के लिए, और इंसुलेटर होता है जो उसको कंडक्ट नहीं करता, जो उसको अलाउ नहीं करता टू पास थ्रू द थ्रू इटसेल्फ. तो ट्विस्टेड पेयर केबल का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा, एक कॉपर केबल होगी, उसकी थिकनेस होती है अराउंड 1 mm, उस थिकनेस को हम गॉज भी बोलते हैं, उसके आउटसाइड में एक इंसुलेटर होता है और केबल्स को हमने ट्विस्ट किया होता है. एंड द अब दो चीजें हैं, केबल विल बी कम इन द फॉर्म ऑफ पेयर, मतलब पेयर बने होंगे केबल्स के, और दूसरी बात होगी दे विल बी ट्विस्टेड, उनके सेंटर में कॉपर केबल होगी जो होगी एज यूज होगी एज अ कंडक्टर, जिसकी थिकनेस होगी 1 mm, और उसके उसके आउटसाइड होगी एक इंसुलेटर पीवीसी लेयर. अब जो आप इंसुलेटर यूज करते हो, पॉलीइथनाइल, पॉलीविनाइल क्लोराइड, फ्लोरोपॉलीमर या टेफ्लॉन, ये वो सब्सटेंसेस हैं जिनको हम यूज करते हैं एज अ इंसुलेटर. अब जो हमने केबल ट्विस्ट करी है, एक्चुअली इन दो इस पेयर में एक केबल ही यूज होगी टू कैरी द सिग्नल और दूसरी केबल यूज होगी फॉर द ग्राउंड पर्पसेस. तो इट मींस इस पेयर में सिर्फ एक केबल कैरी करेगी सिग्नल को और दूसरी केबल को हम यूज करेंगे एज अ ग्राउंड केबल, उसमें सिग्नल नहीं होगा. और जो रिसीवर होगा वो सिग्नल और इन दोनों के डिफरेंस को कंसिडर करेगा, वही सिग्नल होगा उसके लिए. तो सिग्नल सिर्फ एक केबल में होगा, दूसरी ग्राउंड पर्पसेस के लिए यूज होगी. ठीक है जी. अब पॉइंट ये आता है कि ठीक है, एक कॉपर केबल हो गई, दो कॉपर केबल्स को हम पेयर में रखते हैं, कॉपर केबल में आउटसाइड में जो होती है वो एक शील्ड होती है, जो एक इंसुलेटर यूज करते हैं हम, और केबल्स को हमने ट्विस्ट किया होता है. अब क्वेश्चन ये आता है कि व्हाई दीज केबल्स आर ट्विस्टेड, हमने केबल्स को ट्विस्ट क्यों किया. सो इसका आंसर है इन दो फिगर्स में. ये पहली फिगर है, आप देख सकते हो इसमें हमने क्या किया, हमने पेयर को ट्विस्ट नहीं किया, हमने पैरेलली प्लेस कर दिया दोनों केबल्स को. तो आप देखिए, सपोज कीजिए ये केबल जहां से पास हो रही है वहां पे कोई एक इलेक्ट्रिकल हैवी इलेक्ट्रिकल मोटर है जो नॉइस जनरेट करती है. आपको पता ये होना चाहिए कि कोई भी इलेक्ट्रिकल चीज होती है जब भी वो मतलब उसका एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बन जाता है, और जब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स दो सिग्नल के आपस में मिलते हैं तो वो इंटरफेरेंस करते हैं क्रिएट, मतलब एक का सिग्नल दूसरे को इफेक्ट करता है, दिस इज कॉल्ड इंटरफेरेंस. तो जैसे आप कभी अपना सेलफोन टीवी के पास ले जाओ तो उसमें नॉइस आनी स्टार्ट हो जाएगी, आप अपना सेलफोन किसी साउंड प्लेयर स्पीकर्स के पास ले जाओ उसकी आवाज खराब होने लग जाएगी, क्योंकि दोनों एक तरह के वो इलेक्ट्रिकली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं, इलेक्ट्रिकली ड्रिवन डिवाइसेस हैं, तो उनका अपना एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अपना एरिया होता है. तो जब ये दो सिग्नल सेम एरिया में आ जाते हैं तो वो एक दूसरे को इंटरफेरेंस करते हैं. तो अब जब हमने केबल्स को पैरेलली प्लेस कर दिया, सपोज कीजिए द एरिया वेयर यू हैव एस्टेब्लिश द कंप्यूटर नेटवर्क, यू हैव अ वेरी हैवी इलेक्ट्रिकल मोटर देयर, तो केबल्स को हमने पैरेलली प्लेस कर दिया. अब होगा क्या, पैरेलली प्लेस करने से एक केबल उस मोटर के थोड़ी सी नजदीक होगी और दूसरी उससे दूर होगी. अब जो नजदीक होगी उस पे नॉइस का इफेक्ट ज्यादा होगा और जो दूर होगी उस पे नॉइस का इफेक्ट कम होगा. तो आप देख सकते हो एक पे नॉइस का इफेक्ट हो रहा है 16 यूनिट्स और दूसरी पे हो रहा है 12 यूनिट्स, और दोनों में अब क्या आ गया, अब सिग्नल का डिफरेंस आ गया. लेकिन जब हम केबल्स को ट्विस्ट कर देंगे
तो एक टाइम पे जो केबल क्लोज है टूवर्ड्स द एक्सटर्नल नॉइस, दूसरे ही टाइम पे वो उससे दूर है। तो दोनों पे जो नॉइस का है लोड वो इक्वल हो जाएगा, एज यू कैन ऑब्जर्व हियर, क्योंकि हमने केबल्स को ट्विस्ट कर दिया। अब दोनों पे वो जो नॉइस का लोड है इट विल बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, एंड नाउ यू कैन ऑब्जर्व द डिफरेंस बिटवीन द सिग्नल, जीरो डिफरेंस। बट व्हेन वी हैव प्लेस्ड द केबल्स पैरेलली वी हैव द डिस्टेंस ऑफ 4 यूनिट्स, 4 यूनिट्स ऑफ नॉइस। अब इसकी यूनिट्स क्या होती हैं वो आगे चल के हम डिस्कस करेंगे। तो आई होप दिस इज क्लियर टू यू व्हाई द केबल्स आर ट्विस्टेड। तो जैसे मैंने आपको बता ही दिया ऑलरेडी कि केबल्स आर ट्विस्टेड, और जो इसकी थिकनेस होती है केबल की उसको गॉज बोलते हैं। और एक बात आप याद रखो, जो आपकी बैंडविड्थ होती है ना केबल की, जितनी ज्यादा ज्यादा हो उतना ही अच्छा, लेकिन ये जो बैंडविड्थ है इट डिपेंड्स अपॉन द गॉज। जितनी गॉज ज्यादा होएगी उसकी बैंडविड्थ उतनी ही ज्यादा होएगी, वो कम ससेप्टेबल होएगा टूवर्ड्स द नॉइस, उसकी परफॉर्मेंस उतनी ही ज्यादा अच्छी होगी। अब जो फ्रीक्वेंसी है ट्विस्टेड पेयर केबल की, दिस इज इन बिटवीन 100 हर्ट्स टू 5 मेगा हर्ट्स। जो सिग्नल कैरी करती है वो इस फ्रीक्वेंसी पे कैरी करती है, 100 हर्ट्स टू 5 मेगा हर्ट्स। एंड द मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल एप्लीकेशन ऑफ द ट्विस्टेड पेयर केबल इज टेलीफोन नेटवर्क, टेलीफोन सिस्टम, और या हम इसको यूज करते हैं इन लोकल एरिया नेटवर्क। आपको एक चीज और ध्यान में रखनी होगी, ट्विस्टेड पेयर केबल जब लैन में हम यूज करते हैं या टेलीफोन नेटवर्क में यूज करते हैं तो सिर्फ एक पेयर नहीं होता, टेलीफोन लाइन में 2 पेयर्स होते हैं, मतलब 4 केबल्स होती हैं, और कंप्यूटर नेटवर्क में 4 पेयर्स होते हैं, मीन्स 8 केबल्स होती हैं। ऐसे वो ऐसे हमने क्लब करी होती हैं एक ही जैकेट में, प्लास्टिक जैकेट में। तो इथरनेट में या लोकल एरिया नेटवर्क में द नंबर ऑफ केबल्स विल बी 8 एंड द नंबर ऑफ पेयर्स विल बी 4। टेलीफोन नेटवर्क में कॉमनली वी यूज्ड 4 केबल्स 2 पेयर्स। नाउ ट्विस्टेड पेयर केबल कैन बी ऑफ 2 टाइप्स, अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल एंड शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। अब ये नाम से ही क्लियर है, अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल में क्या होता है, आपके पास एक प्रोटेक्शन लेयर ज्यादा होती है। मीन्स सपोज करो दिस इज योर केबल, सेंटर में कॉपर होएगा, फिर इंसुलेटर होएगा, फिर एक जैकेट होएगी और फिर आउटर जैकेट होएगी। तो शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल में एक लेयर ज्यादा होती है इंसुलेटर की। अब एक लेयर ज्यादा होने का फायदा क्या है इंसुलेटर की, एक लेयर ज्यादा होने से उस पे नॉइस का जो इफेक्ट होगा वो कम होगा। और अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर में एक जो वो एक्स्ट्रा लेयर है प्रोटेक्शन की वो नहीं होगी, तो इस पे नॉइस का जो इफेक्ट है वो ज्यादा होगा। तो अब ये तो हो गया फायदा, नुकसान क्या होगा, मतलब ड्रॉबैक्स क्या है, शील्डेड पेयर के ट्विस्टेड पेयर केबल है जो इट विल बी कॉस्टली एज कंपेयर टू द अनशील्डेड। तो अब पॉइंट ये है कि कहाँ पे यूटीपी यूज करें, कहाँ पे एसटीपी यूज करें। तो यूटीपी आप वहां पे यूज करो जहां पे आपको आपने नेटवर्क की कॉस्ट कम रखनी है, और जहां पे आप नेटवर्क इस्टेब्लिश कर रहे हो वहां पे नॉइस के सोर्सेज ज्यादा नहीं है। और दूसरी बात ये है कि ये केबल ज्यादा स्ट्रांग नहीं होती, अगर आप इसको खींचोगे तो इसके टूटने के चांसेस ज्यादा रहते हैं क्योंकि इसकी प्रोटेक्शन इसमें कम है। तो शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल आप कहाँ पे यूज करो, जहां उस एरिया में जहां पे आपके पास नॉइस के सोर्सेस बहुत ज्यादा हैं, जहां पे आपने कंप्यूटर नेटवर्क इस्टेब्लिश किया है। और दूसरी चीज है ये थोड़ी सी ज्यादा ड्यूरेबल होती है, आप खींचोगे तो ये इजीली इट विल नॉट बी ब्रेक, इट विल नॉट बी ब्रोकन। तो दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल एंड डिसएडवांटेजेस कॉस्ट। तो जैसे ही आप यहाँ पे देख सकते हो अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल है, सेंटर में कॉपर है, फिर इंसुलेटर है, कॉपर इंसुलेटर, और एक है आउटर जैकेट, अगेन इंसुलेटर।
तो अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, आप ऑब्जर्व कर सकते हो, कैटेगरी 1, 2, 3, 4, 5, 6। कैटेगरी 1 जो केबल है उसमें सिर्फ एक ही पेयर होता है एंड वी यूज फॉर द वॉइस पर्पसेस। कैटेगरी 2 में दो पेयर्स होते हैं, कैरिंग कैपेसिटी होती है 4 MB। तो जैसे जैसे कैटेगरी इंक्रीज हो रही है, यू कैन ऑब्जर्व द स्पीड, द बैंडविड्थ ऑफ द ट्रांसमिशन मीडियम या ट्विस्टेड पेयर केबल इज इंक्रीजिंग। तो अब कैटेगरी 6 के बाद कैटेगरी 6A आ गई है, 7 आ गई है, उसकी बैंडविड्थ इससे भी ज्यादा है, वो 1 GBPS डेटा कैरी कर सकती है। सो दीज आर द डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ द अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल, दैट इज UTP। अब अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल में आप पेयर कट देख सकते हो कि अब हमारे पास है कॉपर एज अ कंडक्टर, फिर है हमारे पास इंसुलेटर, ठीक है जी, पॉलीथिलीन विनाइल या टेफ्लॉन कुछ भी आप यूज उसको कर सकते हो। उसके बाद एक मेटल शील्ड है फिर से, और इस मेटल शील्ड के बाद एक बार फिर है आपके पास प्लास्टिक कवर। सो यू हैव एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन हियर। सो दिस एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन विल मेक दिस शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल द लेस ससेप्टेबल टुवर्ड्स द नॉइस, मोर ड्यूरेबल, बट ऑल्सो इट विल बी कॉस्टलियर एज कंपेयर टू द UTP। दिस इज STP, आप यहाँ पे करेक्ट करो इसको, दिस इज STP, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल, UTP एंड STP। नाउ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही ली हैं, इनकी क्या है, STP ओवर द UTP लेस ससेप्टेबल है टुवर्ड्स द नॉइस। डिसएडवांटेज क्या है, प्रॉपरली ग्राउंड करना पड़ता है, क्योंकि ये जो आपकी मेटल शील्ड होगी दिस विल बी फॉर द ग्राउंड पर्पसेस, इसको प्रॉपरली ग्राउंड करना पड़ेगा आपको, ये ज्यादा एक्सपेंसिव है और इसको टर्मिनेट करना थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि टर्मिनेट करने के लिए वहां पे तो सिर्फ आपके पास कॉपर केबल्स थी, यहाँ पे आपके पास एक और लेयर है दिस मेटल शील्ड, आपको इसको प्रॉपरली टर्मिनेट करना पड़ेगा, तो इसलिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है इसको, इसके कनेक्शंस बनाना। सो दीज आर द डिसएडवांटेजेस। लेकिन आप कहाँ पे यूटीपी यूज करो, कहाँ पे एसटीपी यूज करो, इट बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द एरिया एरिया वेयर यू वांट टू एस्टेब्लिश द कंप्यूटर नेटवर्क। अगर तो एरिया ऐसा है जिसमें आपके पास एक्सटर्नल नॉइस के सोर्सेज बहुत ज्यादा हैं, तो यू विल बी यूजिंग, यू हैव टू यूज द एसटीपी। और अगर आपके पास नॉइस के सोर्सेज कम है इन द एरिया वेयर यू वॉन्ट टू एस्टेब्लिश द कंप्यूटर नेटवर्क, या आपका बजट कम है, तो यू यू हैव टू यूज द यूटीपी, इसकी टर्मिनेशन भी इजी है। सो दीज आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ एसटीपी ओवर द यूटीपी। नाउ द नेक्स्ट इज द एडवांटेजेस ऑफ द ट्विस्टेड पेयर केबल एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ ट्विस्टेड पेयर केबल, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही ली है। तो एडवांटेजेस हैं, एनालॉग और डिजिटल दोनों सिग्नल कैरी कर सकती है, इम्प्लीमेंट करना और इसको मतलब इसमें कनेक्शन इस्टेब्लिश करना, इसके कनेक्टर्स लगाना, ये ज्यादा इजी होता है, इसकी एक कॉस्ट कम है। अब डिसएडवांटेजेस क्या है, पुअर नॉइस इम्यूनिटी, अटेनुएशन इज वेरी हाई, बैंडविड्थ इसकी कम है ड्यू टू द लो गॉज, एंड इट ऑफर्स पुअर सिक्योरिटी, क्योंकि इसमें टैप्स लगाना बहुत ही इजी होता है। और नेक्स्ट इज क्योंकि कॉपर केबल का साइज बहुत ही थिन होता है इसमें, तो ये इट कैन इजीली बी ब्रोकन, तो ज्यादा मतलब ये ड्यूरेबल नहीं होती एज कंपेयर टू द अदर ट्रांसमिशन मीडियम्स। सो दीज आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ ट्विस्टेड पेयर केबल। द नेक्स्ट इज कोएक्सियल केबल। अब कोएक्सियल केबल की गॉज ज्यादा होती है, मतलब इसके कॉपर जो सिग्नल को कैरी करने वाला कंडक्टर है उसकी जो डायमीटर है उसका ज्यादा होता है, ज्यादा फ्रीक्वेंसी रेंज है इसकी, 100 kHz to 500 MHz, वहां पे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी सपोर्टेड कितनी थी, 5 MHz इन केस ऑफ ट्विस्टेड पेयर केबल। लेकिन कोएक्सियल केबल के केस में बैंडविड्थ कितनी हो सकती है, 500 MHz।
सो इट मीन इट हैज द हायर बैंडविड्थ, ये ज्यादा डेटा कैरी कर सकती है, इस पे नॉइस का असर कम होता है. अब स्ट्रक्चर कैसा होता है, आप इसका स्ट्रक्चर देख लो एक बार. तो सबसे पहले आपके पास इनर कॉपर, फिर इंसुलेटर, फिर आउटर एक शील्ड होती है, दैट इज ऑल्सो अ कंडक्टर, एक जाली सी होती है. उसके बाद एक फिर इंसुलेटर, फिर इंसुलेटर. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द कोएक्सियल केबल. द कोएक्सियल केबल इज ऑल्सो कॉल्ड कोएक्स. अब कोएक्सियल केबल में ये चीजें होती हैं, एक कंडक्टर, इंसुलेटर, कंडक्टर, इंसुलेटर. क्लियर, याद रखना तो बहुत ही ईजी है, कंडक्टर, इंसुलेटर, कंडक्टर, इंसुलेटर, और लास्ट में एक प्लास्टिक जैकेट, दैट इज ऑल्सो अ इंसुलेटर. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द कोएक्सियल केबल. इट हैज हायर बैंडविड्थ, इट हैज मोर, द गॉज इज हायर एज कंपेयर टू द ट्विस्टेड पेयर केबल, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इसकी बैंडविड्थ ज्यादा है, गॉज ज्यादा है, बैंडविड्थ ज्यादा है और गॉज ज्यादा है, नॉइस का असर कम होता है और ये ज्यादा डिस्टेंस तक डेटा को कैरी कर सकती है क्योंकि इसकी अटेनुएशन भी कम होती है एज कंपेयर टू द ट्विस्टेड पेयर केबल. नाउ टॉकिंग अबाउट द टाइप्स ऑफ द कोएक्सियल केबल, टू टाइप्स, बेस बैंड एंड ब्रॉड बैंड. दो तरह की होती है, पहली है जी बेस बैंड, दैट इज यूज टू कैरी द डिजिटल सिग्नल. दरअसल ये जो डिफरेंस होता है दोनों में, ये होता है इसकी बैंडविड्थ के बेसिस पे, मतलब बेस बैंड की बैंडविड्थ, इन दोनों की बैंडविड्थ में फर्क होगा, और इम्पेंडेंस, इसकी जो इम्पेंडेंस होती है दैट इज 50 ओम. और जो आपका ब्रॉडबैंड केबल है उसकी इम्पेंडेंस होती है 75 ओम. तो दोनों की इम्पेंडेंस में डिफरेंस रहता है. आई होप यू आर क्लियर विद द कॉन्सेप्ट ऑफ द इम्पेंडेंस, रेजिस्टेंस. ये छोटी छोटी सी टर्म्स हैं, ये इनके साथ आप क्लियर होने चाहिए. इम्पेंडेंस मीन्स द रेजिस्टेंस ऑफर्ड बाय द सर्किट टू द इलेक्ट्रिकल सिग्नल, उसको इम्पेंडेंस बोलते हैं. तो बेस बैंड की इम्पेंडेंस कम है, ये कम रेजिस्टेंस ऑफर करती है, और ब्रॉडबैंड की इम्पेंडेंस ज्यादा है, ये ज्यादा रेजिस्टेंस ऑफर करती है. तो अब दोनों में डिफरेंस देख लेते हैं. पहला तो डिफरेंस है जी फ्रीक्वेंसी का, आप क्लियर कट देख सकते हो, 0 to 4 किलोहर्ट्ज, इम्पेंडेंस इज 50 ओम, स्पीड इज 10 Mbps. और इसमें आप मल्टीपल, एक लाइन में मल्टीपल सिग्नल ट्रांसमिट नहीं कर सकते. दूसरी है आपके पास ब्रॉडबैंड कोएक्सियल केबल, अब इसकी फ्रीक्वेंसी 4 kHz से ऊपर होती है. दिस इज यूज टू कैरी द एनालॉग सिग्नल. अब क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इसका कवरेज एरिया भी ज्यादा होता है, तो लेकिन ज्यादा कवरेज एरिया मीन्स आपको एम्पलीफायर्स प्लेस करने पड़ेंगे. और इसके अलावा ये ज्यादा डिस्टेंस कवर कर सकती है और इसकी कॉस्ट भी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू द बेस बैंड कोएक्सियल केबल. तो एडवांटेजेस क्या है कोएक्सियल केबल की? एडवांटेजेस आर, इट कैन कैरी द बोथ एनालॉग एंड डिजिटल, हायर बैंडविड्थ एज कंपेयर टू द ट्विस्टेड पेयर केबल, बेटर शील्डिंग, लो अटेनुएशन, more less susceptible towards the noise, means it has the more noise absorption capacity, relatively inexpensive as compared to the fiber optics, lower error rates as compared to the twisted pair cable, and it is not that easy to tap the coaxial cable as compared to the twisted. isme taps lagana thoda sa mushkil hota hai, so it means iski security thodi si बेटर है एज कंपेयर टू द ट्विस्टेड पेयर केबल. टॉकिंग अबाउट द डिसएडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस में हमारे पास है थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, थोड़ी सी नहीं काफी एक्सपेंसिव है एज कंपेयर टू द ट्विस्टेड पेयर केबल. डिस्टेंस की लिमिटेशन है हमारे पास, चाहे ये एरिया ज्यादा कवर करती है ट्विस्टेड पेयर केबल से, फिर भी इसकी जो कवरेज एरिया है दैट इज लिमिटेड किसी हद तक, क्योंकि आप कितने, अगर आपने ज्यादा एरिया कवर करना है, ज्यादा एम्पलीफायर्स लगाने पड़ेंगे, तो देयर इज अ लिमिट कि आप कितने एम्पलीफायर प्लेस कर सकते हो, और इसके लिए प्रॉपर कनेक्टर्स और टर्मिनेटर्स आपको इसमें
इंस्टॉल करने पड़ेंगे तभी आप ये एस्टेब्लिश कर सकते हो. सो दीज आर द डिसएडवांटेजेस. सो आज का जो हमने डिस्कस किया मेनली दैट इज ट्रांसमिशन मीडिया. ट्रांसमिशन मीडिया में हमने डिस्कस किया कि इसकी डेफिनेशन क्या होती है. ट्रांसमिशन मीडिया रेफर्स टू द पाथवे मीडियम और द कम्युनिकेशन चैनल दैट कैरी द सिग्नल फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन. अब ये दो तरह का हो सकता है, गाइडेड एंड अनगाइडेड. गाइडेड मीन्स यू विल बी यूजिंग अ फिजिकल मीडियम टू कैरी द सिग्नल. अनगाइडेड में आप फिजिकल मीडियम यूज नहीं करोगे. दिस इज द फर्स्ट डिफरेंस. दूसरा होएगा जो उनका सिग्नल की फॉर्म होएगी. ट्विस्टेड पेयर केबल में सिग्नल होएगा इलेक्ट्रिकल या लाइट, लेकिन अनगाइडेड में सिग्नल होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. गाइडेड मीडिया तीन कैटेगरीज में आप डिवाइड कर सकते हो, ट्विस्टेड पेयर केबल, कोएक्सियल केबल एंड फाइबर ऑप्टिक्स. ट्विस्टेड पेयर केबल दो तरह की होती है, यूटीपी एंड एसटीपी. एसटीपी में एक लेयर प्रोटेक्शन लेयर ज्यादा होती है, कॉस्ट ज्यादा होती है, लेस ससेप्टेबल टूवर्ड्स द नॉइस, और अनशील्डेड में एक लेयर प्रोटेक्शन की कम होती है. ये नॉइस ज्यादा नॉइस प्रून होती है और कम ड्यूरेबल होती है. कोएक्सियल केबल दो तरह की होती है, बेसबैंड एंड ब्रॉडबैंड. बेसबैंड डिजिटल सिग्नल को कैरी करती है, इसकी इम्पेंडेंस होती है 50 ओम्स और मैक्सिमम बैंडविड्थ होती है 4 किलोहर्ट्ज. और ब्रॉडबैंड जो होती है इसकी इम्पेंडेंस होती है 75 ओम. डिजिटल और एनालॉग सिग्नल दोनों को कैरी कर लेती है. इसकी जो बैंडविड्थ होती है वो 4 किलोहर्ट्ज से ज्यादा होती है. इसकी बैंडविड्थ अच्छी होती है एज कम्पेयर टू द बेस बैंड. और दीज आर द मेन डिफरेंस. और ये दोनों सिग्नल कैरी कर सकती है. और जो चार चीजें हैं वो आपकी आपके ट्रांसमिशन मीडिया की परफॉर्मेंस को इफेक्ट कर सकते हैं, दैट इज बैंडविड्थ, द कैरी कैपेसिटी ऑफ द चैनल, रेडिएशन, द लीकेज ऑफ द सिग्नल ड्यू टू द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द मीडियम, नॉइस एब्जॉर्प्शन, वो कितनी ससेप्टेबल है टूवर्ड्स द नॉइस, एंड अटेन्युएशन, द लॉस ऑफ द सिग्नल ड्यू टू द डिस्टेंस. तो ये चार चीजें हैं जो आपकी ट्रांसमिशन मीडिया की कैपेसिटी को अफेक्ट करते हैं. तो कल हम डिस्कस करेंगे फाइबर ऑप्टिक्स. सो दैट्स ऑल अबाउट टुडेज सेशन. थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग.